गाड़ी लेके जा रहा है पार्क में। हमारे घर का नौटंकी इंसान। यम्मी खाना। और इसने देखना क्या हाल कर दिया, सिर्फ 2 बचे हैं इसमें। मेरे फेस पे इतना ज़्यादा ग्लो आ गया था, उसे देखकर मेरे पति को इतनी ज़्यादा जलन हुई। हेलो, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे, सभी भले चंगे होंगे। तो अभी सुबह का टाइम है और आज ना अंशु ने देखो 4 बजे से उठा हुआ है। ये कल तो पूरे दिन सोया हुआ था, 3 बजे से 3:30 बजे से सोया था, रात को 9:30 बजे उठा था और रात की भी नींद इसने पूरी नहीं ली है। अब नींद पूरी हो गई, ज़्यादा सोया ही नहीं। सुबह 4 बजे से इसने परेशान कर रखा है, ना खुद सो रहा है ना दूसरों को सोने दे रहा है, मस्ती छा रही है इसको। ये देखो अंशी, सबको हेलो बोल दो। हेलो बंदे, हाय फ्रेंड्स। ले वीडियो में हेलो बोलो। अंशु हाय फ्रेंड्स। यशु, पार्क जाना है तो उठ जा, जाना है तो उठ ना, फिर पापा नहीं जाएंगे, लेट हो जाएगी, सुबह धूप आ जाती है फिर। चल रहा है? चलो चलो तो उठो ना फिर। चलो क्या मतलब है भाई? आप नहीं जाओगे? मैं चलो कह रही ना, चलो में तू भी चलेगी क्या? मैं नहीं जा रही, वो जा रहा है। भैया पार्क चले। अंशु चलो पार्क चलना है। अपनी गाड़ी लेके आ रहा है, कहते चलो। अंशा कहाँ जा रहे हो? गाड़ी लेके जा रहा है पार्क अपनी। भाई यहाँ कहाँ, चलो सीढ़ियों में यही रहेगा फिर तू। चलो। तो मैंने नहा लिया है, नहा के तैयार हो गई हूँ और ये देखो मेरे कान्हा लाडो सो रहे हैं, इनको भी उठाती हूँ। मेरे बाबू को गेट सीढ़ी पे छोड़े। अंशी, आप पार्क से आ रहे हो? घूमी घूमी करी, खेली करी। परेशान बिल्कुल नहीं किया आज इसने। तो तुम ही लोग बदनाम करे थे उस बच्चे को, हमें परेशान करेगा, हम नहीं ले जाएंगे। दे दी इसको। हाँ। घूम रहा था। मम्मा पानी थक गया। आइसक्रीम आ गई, किसी की नहीं है, हमारे कान्हा लाडो की है। पहले कान्हा लाडो खाएंगे आइसक्रीम। एक आइसक्रीम लाडो की है, अभी खोल के देते हैं। अंशु ये क्या पहन लिया? मेरे कपड़े पहन। अंशु ने अपने भैया की टी शर्ट पहन ली, इसको तो ऐसा लग रहा है गाउन डाल दिया, ऊपर से नीचे तक आ रहा पूरा। अंशी किसके कपड़े पहन लिए आपने? भैया के? देख रहे कैसे चलो चाबी भी लगाई है। कहाँ है चाबी? ओ माय गॉड, ये तेरी स्कूटी की चाबी है ये भाई। वाह अंशी, सो क्यूट। आज सफाई करनी है मुझे सारी, यहाँ की उधर की डस्टिंग करनी है अच्छे से, बहुत दिन हो गए। क्या हो रहा है? क्या हो रहा है ये? सारे बाल निकाल दे भैया के। ये क्या है? ये पता नहीं क्या है, ये तो स्टूल लग रहा है। हटना हटना। ये राजू, हेलो। हाँ हेलो गाइस, वेलकम ब्लॉग करा। ये राजू। तो रात में मैंने काले चने भिगा के रख दिए थे,
तो अभी इनको बॉईल होने रख देती हूँ। दिन में ना सूखे बनाऊंगी काले चने। अंशी ने नानाई कर ली। किसने नहलाया बेटी को? भैया नादिया। तो अंशी यहाँ पे सो गया है, नहा के सो गया वो। यशु यहाँ पे काम कर रहा है, अपना पढ़ाई कर रहा है। और मुझे ना एक वीडियो शूट करना है अपने दूसरे चैनल के लिए, भजन गाना है। नवरात्रे आ रहे हैं ना, तो उसके लिए तो वो अभी मैं भजन गाती हूँ, वीडियो बना रही हूँ। उसके लिए मैंने ट्राइपॉड निकाल लिया है और ये ढोलक निकाल ली है। उठते ही काम में लग गया बेटा तू, इसको तो मत तोड़ यार। तो आज मैं बना रही हूँ कद्दू की सब्जी और पूड़ी और काले चने सूखे। तो खाना बनके तैयार है और अंशु खा रहा है। कान्हा जी के बाद अंशु भोग लगा रहा है। कैसा हो रहा है अंशी? यशु उठ, खाना खाएगा। ले भी जाए, इनका गड़बड़ करेगा। अभी तो अपनी थाली में लगा आराम से। नहीं पता उसके मूड। अंशु वापस से बोल रहा। हमारे घर का नौटंकी इंसान। यम्मी यम्मी खाना। आज तो मेरे को भी टेस्टी लग रहा है। नहीं तो आज तो यशु भी खा रहा। लास्ट टाइम इसने कद्दू की सब्जी नहीं खाई थी, इसको भी पसंद आ रही है आज सब्जी। छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो उसे। मैंने मनी प्लांट लगाया था, 3-4 डंडियां थी इसकी, अच्छी सी टहनियां, और इसने देखना क्या हाल कर दिया। सिर्फ 2 बचे हैं इसमें, सिर्फ 2 बचे। एक ये है और एक ये है। एक और था बड़ा वाला, इसने सारा तोड़ के फेंक दिया, टुकड़े कर दिया। मैं धूप जब आती है ना, इसको यहाँ पे रखती हूँ ताकि ये अच्छे से ग्रो हो। और ये ना हो भी रहा है, देखो इसमें ना जड़ आ गई नई, ये देखो। और ये है ना हमारे अंशु महाराज, बिल्कुल नहीं छोड़ता, टुकड़े टुकड़े कर देता। और यहाँ देखो सारा पानी पानी और कर दिया इसने। अब वो ट्राइपॉड के पीछे लगा, इसको भी तोड़ के छोड़ेगा। इधर से तो इसने क्रैक कर दिया था, यहाँ पे लगा रखी है टेप ताकि ये अटका रहे। इस पे खड़ा हो जाता है, ये सारा वेट लेकर तो टूट जाएगा ना। ये क्या हो रहा है भाई? कितने आराम से बैठे हैं अपने अपने क्रैक्स लेके। अभी ना रात के 8 बज रहे हैं और यहाँ जो खिड़की है ना, इससे इतनी अच्छी हवा आ रही है ना, मज़ा आ जा रहा है, सुकून मिल रहा है। ऐसा लग रहा है प्योर ऑक्सीजन, कहीं जंगलों में बैठी हूँ और प्योर एयर आ रही है, ताज़ी ताज़ी हवा। सर में दर्द हो रहा है आज सुबह से मेरा बहुत ज़्यादा, थोड़ा सा भी हिल भी रही हूँ ना तो दर्द हो रहा है। सुकून मिल रहा है यहाँ पे बहुत। हाँ, और ये देखना क्या कर रहे हैं। ओ बच्चों, क्या कर रहे हो तुम लोग? अबे यहाँ से तेरी दीवार तोड़ दी उसने। डॉक्टर फिक्सर की दीवार बनाई थी है। तो यशु को खाने हैं पराठे और साथ में दिन के काले चने बचे हुए थे तो वो मैं गरम कर रही हूँ अभी, उसके साथ इसको पराठे खाने। और बाकी अभी मैं सोच रही हूँ ना थोड़ी सी खिचड़ी बनाऊंगी, क्योंकि दिन में भी हैवी हो गया था, पूड़ियाँ खाई थी ना हमने, इसलिए थोड़ी ना खिचड़ी बनाऊंगी अभी मैं।
क्या कर रहा है? 3, 2, 1 फेस रिवील फेस रिवील। कल मैंने अपने फेस पे लगाया था बेसन का लेप, जिससे कि मेरे फेस पे इतना ज़्यादा ग्लो आ गया था। उसे देखकर मेरे पति को इतनी ज़्यादा जलन हुई कि देखो आज वो अपने फेस पे इतना सारा ग्लो लेकर आ गया है। तो फ्रेंड्स, खाना पीना हो गया, हमारा डिनर हो गया है और अंशु तो आज बहुत जल्दी सो गया था। और ये व्लॉग हम यही पे एंड करते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय। टाटा, बाय बाय।